बच्चों आइए आज हम जानवरों के कुछ पक्षियों के आवाज़ को निकालना सीखते हैं। कैसे हम जानवर और पक्षी हमारे कौन कौन सी आवाज़ निकालते हैं। जैसे सबसे पहले हम क्या करेंगे, वो पक्षी या जानवर का नाम लेंगे और आप लोग उस जानवर या पक्षी का आवाज़ निकाल कर बताओगे, ठीक है। तो सबसे पहले है क्रो। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इसके बाद में स्पैरो। स्पैरो को क्या कहते हैं अंग्रेजी में? चर्प। क्या कहते हैं? तो स्पैरो की चर्प। इसके बाद में स्पैरो की आवाज़ निकालिए आप लोग। लायन। कैट। ओके, नाउ बी। बी बी मतलब मधुमक्खी। डक। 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 चलिए तालियां लगा दीजिए एक बार।